Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Randomness with लुबनान बानो। आज मेरी तबीयत ख़राब है, गले में खिचखिच, आई हैव अ कोल्ड और मैं घर पे सबको मैंने फैला दिया। तो सब ने बोला तुमने फैलाया, जाके हमारे लिए पेपर रसम बनाओ। तो मैं पेपर रसम बनाने जा रही हूँ और ये प्रोसेस मैंने सोचा आपको भी बता दूँ। तो चलें। पेपर रसम बनाने के लिए सबसे पहले हमें पेपर की ज़रूरत है। और पेपर की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट है और एंटी इन्फ्लेमेटरी है। गले के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन है ये। और फिर जीरा भी एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी है, डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। और धनिया साबुत भी थोड़ा लेंगे हम इसमें। ये दिस इज़ वेरी गुड फॉर डाइजेशन एंड इट इज़ ओवरऑल इट डिटॉक्सेस योर होल बॉडी। और हल्दी जो है, इसकी प्रॉपर्टीज तो आपको पता ही है, इट इज़ सो गुड फॉर अवर बॉडी। हल्दी जब पेपर के साथ मिलता है तो इसकी जो बेनिफिट्स है 1000 गुना बढ़ जाती है। तो जब भी आप किसी खाने में आप हल्दी डालेंगे, ज़रूर 1 या 2 दाना पेपर के या 1 पिंच पेपर पाउडर ज़रूर डालिए, ताकि इसके बेनिफिट्स 1000 गुना बढ़ जाए। फिर ऑफ कोर्स सॉल्ट, हींग और टैमरिन, इमली is also very good. It is very rich in vitamin C. It is rich in magnesium, phosphorus and tangy taste गले के लिए बहुत अच्छा है। फिर गार्लिक is very good for heart. इसकी जो फ्लेवर भी है सबको पसंद है। और जिनको गार्लिक खाने की इच्छा नहीं है, जो गार्लिक नहीं खाते, ये आप स्किप कर सकते हैं। फिर करी लीव्स के बारे में आपको पता ही है, इट्स वेरी रिच इन आयरन और इसकी भी फ्लेवर जो है दैट इज़ ऑल्सो वेरी गुड। और दिस इज़ कोरिएंडर लीव्स गार्निशिंग के लिए। और लाल मिर्च साबुत 1-2 डालेंगे हम। चलिए अब चलते हैं कैसे बनाएं। ये देखिए, ये 2 बड़े टमाटर, हम 6 लोगों के लिए रसम बना रहे हैं, 6 कप्स रसम बना रहे हैं। तो इतने बड़े टमाटर 2 बारीक काट के फिर हाथ से थोड़ा सा इसको मैश कर देना ताकि इसके रस निकल जाए। और ये मैं डाल रही हूँ इसमें एक बड़ा पतीले में जिसमें हम रसम बनाएंगे। और ये जो इमली मैंने लिया है, ये एक टैमरिन साइज है, 3 से 4 लोगों के लिए हो जाएगा। बिकॉज मैं 6 लोगों के लिए बना रही हूँ, तो ये ट्वाइस दी क्वांटिटी मैंने लिया है। और इसको मैंने गर्म पानी में भिगो के उसका रस निकाला है। और इस रस को इसके साथ 5 मिनट के लिए हम बॉईल करेंगे ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है वो निकल जाए। नमक, और हल्दी, ये डाल के इसको 5 मिनट्स के लिए बॉईल करेंगे। और जब तक ये बॉईल होगा, हम इसको पीसेंगे, इस इंग्रेडिएंट्स को हम पीसेंगे। ये देखिए, बिकॉज 6 लोगों के लिए है, मैं 1.5 टीस्पून पेपर, 1.5 टीस्पून जीरा साबुत, 1 चम्मच धनिया साबुत, 2 लाल मिर्च साबुत। इन सब को पहले मैं कोर्सली, और थोड़ी सी कड़ी पत्ता, जस्ट 6-7 कड़ी पत्ता। ये देखिए कोर्सली थोड़ा ग्राइंड हो गया। इसमें ये लहसुन जो है 6-7 लहसुन के फांक में लिया है, सॉरी, इसको भी
थोड़ा सा एक घुमाएंगे बस, ज़्यादा नहीं, पीसेंगे नहीं ज़्यादा। बस ये देखिए, अब ये कोर्स ऐसा रहेगा, ये देखिए, इट विल बी लाइक दिस। अब गैस जलाएंगे। ये बॉईल हो रहा है तो होने दीजिए, ये थोड़ा बॉईल होने दीजिए। इसमें 1.5 चम्मच घी डाला, सरसों आधा चम्मच सरसों, बस 4-5 मेथी दाना, ज़्यादा नहीं, कड़वा हो जाएगा, सिर्फ एक अरोमा के लिए। 8-10 करी लीव्स, थोड़ा सा हाँ, अब ये हो गया। देखिए करी लीव्स थोड़ी सी, और करी लीव्स के बाद थोड़ी सी हींग, फिर ये जो हमने जो पाउडर किया हुआ उसको, इसको अच्छा सा, जो कच्चा स्मेल जो होगा वो निकल जाएगा, क्योंकि लहसुन भी है, लहसुन की जो कच्चा स्मेल है वो निकल जाएगा। 2 मिनट के लिए, आधा 1-1.5 मिनट से ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है। घी डाले हैं तो ये अच्छा सा ये भुन जाएगा। अब ये देखिए 4-5 मिनट हो गए, इससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, ओवर कुक नहीं होना चाहिए। अब इसमें ये जो हमने भुना है इसको हम डाल देंगे, और पानी मैंने बोला ना 6 कप, तो 2 कप इसी में पहले पानी हो गया, अब 4 कप और पानी मैं ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, तो टोटल ये 6 कप हो गया। अब इसमें कोरिएंडर लीव्स डाल देते हैं। अब इसको तेज़ आंच में बिल्कुल नहीं पकाना, सिम में रखिए, 7-8 मिनट में ये पकेगा, बिल्कुल झाग झाग सा ऊपर आ जाएगा। 6-7 मिनट के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि ये एंड में फाइनल दिस इज़। ये प्रोसेस तो बहुत सिंपल है बट इट इज़ वेरी इफ़ेक्टिव, और इसकी जो न्यूट्रिएंट वैल्यू जो भी है, फ़ायदा जो है अभी मैंने आपको बताया, हर इंग्रेडिएंट बहुत ही आपके गले के लिए और आपके ज़ुकाम के लिए फ़ायदेमंद हो। ये देखिए, ये झाग झाग से आके एक बॉयल जो आ रहा है। अब इसको बंद कर देने से ज़्यादा इसको पकाना नहीं, मैंने बंद कर दिया। नाउ यू कैन एन्जॉय एज अ सूप, या फिर चावल के साथ आप ले सकते हैं, और इसके साथ फ्राइड पापड़ तो बेस्ट है। अब देखिए मेरा गला तो ख़राब है, मैं ज़रूर टेस्ट करूँगी अभी। पापड़ भी है बट गले के लिए पापड़ ठीक नहीं है, फिर भी मैं खा लेती हूँ। या ओह, इट्स स्मेलिंग सो गुड। ये गला मांगे मोर। प्लीज एंजॉय, like, share and subscribe. Thank you.